गाइस, आज बहुत सारे पक्षी मेरे आंगन में आए हैं और ये लोग दीमक का दावत उड़ा रहे हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये सारी पक्षियों की आवाज़ सुनकर, ये देखकर। और उन लोगों पर मुझे गुस्सा आता है जो पक्षियों को मार देते हैं। देखिए, बहुत सारे पक्षी हैं। आपको पक्षी यह पसंद है या फिर नहीं, कमेंट पे बताइए। ये मेरा मंदिर है, मैं यहाँ पूजा करता हूँ। ये देखिए।